बिल्ली की मूंछें काटना न सिर्फ उसकी खूबसूरती बिगाड़ता है, बल्कि ये उसकी जिंदगी से रोशनी छीन लेने जैसा है। बिल्ली की मूंछें आम बालों की तरह नहीं होती, ये जड़ों से सीधा बिल्ली की नर्व्स से जुड़ी होती हैं। जैसे इंसान अपनी उंगलियों से छूकर चीजों को महसूस करता है, वैसे ही बिल्ली अपनी मूंछों से अपने आसपास का माहौल महसूस करती है। बिल्ली की मूंछें हर हल्की सी हवा और हरकत तक को महसूस कर लेती हैं। इसी वजह से बिल्ली अंधेरे में भी आराम से चल लेती है। अब अगर कोई बिल्ली की मूंछें काट दे तो समझ लो जैसे उसकी आंखों पर पट्टी बांध दी गई हो। वो न ठीक से चल पाती है और न ही पहले की तरह एक्टिव